और यहाँ से चुप चुप के देख लेती हूँ। ये पटाखे यहाँ पर रख देती हूँ और ये iPhone 15 पे रख देती हूँ, यहाँ पे कोई देख लेगा नहीं तो। और ये बॉल भी और नए ईयरबड्स भी रख देती हूँ यहाँ पे। और अभी इसको पन्नी से बंद कर देती हूँ, बच्चों को चूना लगाऊंगी आज मैं। अरे वाह, मैंने सब कुछ देख लिया आज। आप देखो मेरा कमाल तुम लोग। अरे आंटी आंटी आपको चटपटी पपड़ी है क्या? ये लो खा लो आराम से। अरे वाह आंटी, ये मस्त है ये पपड़ी तो। अरे आंटी ये कौन सा इनाम लाए हो आप दुकान में? कोई चीज की तू हाथ लगाई वो तेरा हो जाएगा इसमें से। अरे वाह आंटी, ये लो पैसे, मैं भी खेल के देखती हूँ, मजा आएगा मेरे को। हाँ बेटे तुम भी खेलो, मजा आएगा, बहुत मजा आएगा हम दोनों को। नम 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 नम। अरे आंटी मेरे को ये वाली आम चाहिए। अभी से खोल के देखती हूँ क्या निकलता है। मेरी iPhone 15 निकला है। अरे बाप रे, कैसे निकलेगा तेरी पहली बार में ही। अरे आंटी भाई एक बार और ट्राई करती हूँ क्या निकलता है, देखती हूँ। अरे वाह, नहीं ईयरबड्स निकले मेरे, मजा आ गया मेरे को आज। अरे मैं तो माला माल हो गई, चलो यहाँ